आप देखो टाउन पुलिस स्टेशन रे 142 142 नंबर केसटा है स्पेशली जो कप सिरप रिलेटेड जो केस होची ताके हिसाब रे हमें 40 पैकेट ताके पाखरु पाइछु 40 पैकेट रे पाखापाखि 5000 रु ऊपरटा में से बोतलटा अछि तारा अप्रोक्सीमेट वैल्यूटा हबो पाखापाखि 15 लाख रे से हिसाब रे हमें गोटे नेटवर्क अच्छी तार खुदरा रे से माने गोटे जगह स्टॉक करिवे स्टॉक करला पर से ताको तैयारी करिवे अन्य लोग छोटा छोटा पैकेट जो पुलिस रा चेकिंग रेगुलर चालुची तो से ह्यूज क्वांटिटी रे अन्य जगह आनी के रखुचंती और सेटारू तापर से रिटेल डिस्ट्रीब्यूट करूचंती काको गोटे पेटी देला काको दुईटा पेटी हिसाब रे देइसिंती तो से हिसाब रे हमें 10टा लोगों को अरेस्ट करूचंती से आगरू भी से ए कप सिरप व्यापार से मैंने अरेस्ट थिले ह्यूज क्वांटिटी हमें ताको सीज करिछु और एटा हमारा एक्चुअली शीतल षष्ठी भी आपना आसंती रेगुलर ड्राइव रे भी चलतिला तो भलो इनपुट हिसाब रे टाउन पुलिस स्टेशन टीम भलो काम करिसदी और एटा कंटिन्यू रहिबो और हमारा जो मकसद आगरू हमें आपन कहिथिले कि मजीरे में बहुत सारा लॉन्ड्री ड्यूटी पई टिके व्यस्त रही गेलु लेकिन अबे ठारू नेके शीतल षष्ठी पर्यंत कंटिन्यू रहिबो और तापरे भी हमारा ताको उद्देश्य छै कि शीतल षष्ठी पर्यंत सीजन्स ताको मैक्सिमम लोगों को हमें फिनिश करबा आम्ही ऑनरेबल यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया से प्रोग्राम अच्छी पाखापाखि 10 तारीख को से आसवे संबलपुर डिस्ट्रिक्ट गस्त करेंगे गस्त समय गोटे गोटे पब्लिक मीटिंग अच्छी समलेश्वरी महाराटी का दर्शन अच्छी तार जो टेंटेटिव प्लानटा आम पाखे से पाखापाखि ऊपर बेले आसवे और 3-4 घंटा प्रोग्राम पर से पुनः भुवनेश्वर फेरी जी।